अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं आपके। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। जी तो प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है शाह सरदार और आप देख रहे हैं माइक्रो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। तो दोस्तों 15 किलोवाट टेस्ला की ये पार्ट 2 की वीडियो है दोस्तों। पहले पार्ट में मैंने आपको बताया था कि 09 एरर अगर आ जाए सेट में तो उसको कैसे रिपेयर करते हैं। ये टेस्ला का 15 किलोवाट का इन्वर्टर है। तो इसमें दोस्तों 09 एरर आ रहा था हमारा। तो इसको हमने जो खोला, तीनों के तीनों दोस्तों इसके जो है बोर्ड वो जल चुके थे। तीनों के तीनों बोर्ड इसके जो है IGBT बर्न हुए हुए थे। तो IGBT दोस्तों मैंने तीनों बोर्ड के हैं डाल दिए हैं। डालने के बाद दोस्तों इस वीडियो में दोस्तों आपको हम दिखाएंगे, मैं आपको ये तफसील से बताऊंगा कि हमने जो है इसके जो IGBT की ड्राइव वाले कपलर है उनको कैसे चेक करना है, ठीक है। और इनकी जो है ड्राइव बेसिकली दोस्तों ये वाली वीडियो जो है ना, जो IGBTs की ड्राइव पर है। तो IGBTs की ड्राइव मुकम्मल तरीके से मैं आपको जो है चेक करवाऊंगा, कैसे चेक करते हैं। और जो इसके कपलर हैं अगर वो ख़राब हो तो उनको कैसे चेक करते हैं कि ये ड्राइव वाले कपलर हमारे ख़राब हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखा करें ताकि आपको फॉल्ट की समझ आ सके, और कोशिश करें कि वीडियो को मुकम्मल वॉच किया करें। क्योंकि दोस्तों बाज़ औक़ात जो पार्ट आप वीडियो को स्किप करते हो तो उसी में ही जो है ऐसे जो है फॉल्ट की तफसील छुपी होती है, जिसको आप जो स्किप कर देते हो तो बाद में दोस्तों कोई भी फॉल्ट की आपको समझ नहीं आती। तो दोस्तों मुकम्मल वॉच किया करें, स्किप ना किया करें। जहाँ से दोस्तों वीडियो स्किप करने वाली होती है वहाँ से मैं खुद ही वीडियो को जो है वो डिलीट कर देता हूँ या उसकी जो है स्पीड तेज़ कर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके सारे IGBT मैंने बाहर निकाले थे। इससे आगे दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। अच्छा दोस्तों, जो चीज़ें इसमें जो है ख़राब थी वो हमने बाहर निकाल दी हैं, ठीक है। ये इसमें 4 IGBT ख़राब थे, वो हमने बाहर निकाल दिए हैं। उसके बाद ये चेक करें, यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस लगी होती हैं। यहाँ पर ये इसके कलेक्टर टू गेट रजिस्टर लगा होता है एक 49.9 के, यानी कि 50 के, या ये एक रजिस्टर 50 के का लगा होता है। और यहाँ पर जो गेट ड्राइव आती है दोस्तों, इसकी गेट ड्राइव पर इसकी जो है 47 ओम रजिस्टेंस लगी होती है, ठीक है। ये 47 ओम इसकी इधर आती है इस कपलर के ऊपर, जो ये ड्राइव आउट करता है, ठीक है। तो इसके गेट को मिलती है, ठीक है। ये इसकी 49 के भी जल गई थी, और इसकी जो है ये रजिस्टर भी 47 ओम वाली ख़राब थी। तो मैंने ये 47 ओम सारी इसमें से आउट कर दी हैं। और अब दोस्तों हम चेक करेंगे कि आया कि ये कपलर इनमें से कोई शॉर्ट है या नहीं शॉर्ट, ठीक है। तो ये कपलर दोस्तों चेक आपने लाजमी करने हैं, ठीक है। ये चीज़ें लगाने से, IGBT हर चीज़ लगाने से पहले इनको आपने लाजमी चेक करना है। तो इन कपलर को दोस्तों कैसे चेक करना है मैं आपको दिखाता चलता हूँ अभी। सबसे पहले दोस्तों आपने ये मीटर लेना है, ठीक है। डिजिटल मीटर लेके दोस्तों इसको आपने रखना है डाइवर्ट मोड पे। ये देखें, वो नज़र आ रहा होगा, इधर रख देते हैं इसको। ये देखें जी। अब दोस्तों इसका जो कपलर का जो कुछ डायग्राम होता है इस तरह होता है कि जिसकी पहली पिन होती है ये NC होती है, ठीक है। नॉर्मली जो है क्लोज, यानी कि ये पहली नंबर पिन और 4 नंबर पिन इसकी इस्तेमाल में नहीं आती, ये खाली होती हैं। ये दोस्तों इसमें जो है LED होती है ना, इसका जो ये प्लस और माइनस होता है, नेगेटिव एनोड और कैथोड, ठीक है दोस्तों। तो इसमें जो है यहाँ से जब ये LED चलती है पीछे सिस्टम से जो है इसकी कमांड आती है, तो दोस्तों ये इसमें 8 नंबर पिन पे VCC होती है 15-16 वोल्ट के करीब। तो ये वो वाली VCC ड्राइव की सूरत में, पल्स की सूरत में 6 नंबर और 7 नंबर से आउट होके हमारे IGBT के गेट पर जाती है, ठीक है, यहाँ पर। और दोस्तों इसका जो है 5 नंबर पिन यहाँ पर माइनस के जो हैं 5-5.5 वोल्ट यहाँ पर रहते हैं। जब ये ड्राइव नहीं आती तो यहाँ पर से हमारे ये 5 वोल्ट आउट होते हैं 6 और 7 नंबर पिन से, ठीक है। जैसे ये पीछे से सिस्टम से ड्राइव आती है तो ये 5 नंबर जो है पिन, ये अपनी VCC जो माइनस के वोल्ट यहाँ पर दे रही थी ये बंद कर देती है। ये VCC जो है यहाँ से ले लेती है 15 वोल्ट में से कुछ ना कुछ वोल्ट यहाँ पर आते हैं, ठीक है। वो तकरीबन 4, 5 या 6 वोल्ट हो जाते हैं। जैसे जैसे लोड पड़ता है तो वोल्टेज जो है वेरी होते रहते हैं, ठीक है। तो ये कपलर, ये देखें जी, यहाँ पर माइनस वोल्ट आने हैं 5, यहाँ पर प्लस वोल्टेज आने हैं 15, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ हम चेक करेंगे कि आया कि ये शार्ट तो नहीं है, और इसको जो सेंटर के साथ भी चेक कर लेंगे इसमें कोई इशू तो नहीं है। तो यहाँ पर एक प्रॉब मैं यहाँ पर रखता हूँ, ठीक है दोस्तों, और दूसरा प्रॉब मैं इसके सेंटर में लगाता हूँ। तो ये पॉइंट 600, ये इसका जो अंदर जो FET होती हैं ट्रांजिस्टर उनकी वैल्यू आती है, ठीक है। तो यहाँ पर लगाते हैं जी पॉइंट 400, तो ये तकरीबन ठीक है। इसके बाद अगले पे आते हैं दोस्तों।
ये चेक करें जी, अगला मैं चेक कर रहा हूँ तो इसमें से कोई भी रीडिंग नहीं आ रही, ठीक है, यानी कि ये इसमें इशू हो सकता है। इसको आगे चेक करते हैं। ये देखें, ये शॉर्ट है, ठीक है, इसकी बाहर वाली दोनों पिन्ने शॉर्ट हैं, तो इसका मतलब ये ऑप्टो कपलर हमारा ख़राब हो चुका है, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह हम अगला चेक करते हैं। ये देखें जी, इसकी भी वैल्यू 400 आ रही है, 400 के करीब, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगले की भी वैल्यू ठीक आ रही है। तो दोस्तों ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है, एक हाथ से मैं इसको जो है काम कर रहा हूँ, दूसरे हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल काम होता है दोस्तों। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट किया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अच्छा दोस्तों, ये रजिस्टर हमने सब लगा दिए हैं। ये 47 ओम का, ये नज़दीक से आपको दिखाता चलूँ, ये 47 ओम के ये 4 अदर रजिस्टेंस और एक 47 के का रजिस्टर हमने यहाँ पर लगा दिया है। तो अच्छा दोस्तों, ये रजिस्टर मैंने इसमें जो है सभी के सभी लगा दिए हैं, ठीक है, ये चेक करें। अब दोस्तों हमने इसकी ड्राइव चेक करनी है, तो ये बहुत ही अहम पहलू है, ठीक है, इसको आपने दोस्तों गौर से देखना है। अगर किसी बात की समझ नहीं आई तो वीडियो को बैक करके दोबारा से देख लें, ठीक है। तो मैं अब इसको सप्लाई दूंगा, ठीक है, अपनी बैटरी से। तो मेरे पास सप्लाई है 48 वोल्ट की। मैं यहाँ पर इसको पावर अप करता हूँ 48 वोल्ट से, ठीक है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर इसकी जो वायर कनेक्ट कर दी है और ये पीछे से मैंने दोस्तों इसकी सप्लाई है जो ऑन कर दी है। इसके बाद मीटर को दोस्तों हमने वोल्टेज पे रख लेना है, ठीक है। वोल्टेज पे रखने के बाद यहाँ से ये इसका जो स्विच है मैं इसको ऑन करूँगा। जैसे ही मैंने स्विच को ऑन किया दोस्तों, तो इसकी जो सप्लाई है वो चल गई है। ये यहाँ पर दोस्तों 47 वोल्ट मैंने इसको दिए हैं और ये 0.11 और 0.12 तकरीबन 0.12 एम्पेयर जो है इसका लोड आ रहा है इस पर। तो ये लोड दोस्तों इसका ठीक नहीं है, ये लोड इसका ख़राब है, इसमें कोई ना कोई इशू है। अगर इसको खाली सिस्टम कार्ड के बगैर हम ऑन करते हैं ना, सप्लाई को सिस्टम कार्ड के बगैर हम अगर किट को ऑन करते हैं तो 0.06.07 इसका जो है आना चाहिए यहाँ पर करंट, ठीक है। तो इसकी करंट अभी ज़्यादा आ रही है, 0.11-12 आ रही है। तो चेक करेंगे हम इसमें कि क्या चीज़ में ख़राब हो सकती है, ठीक है। तो मीटर को दोस्तों मैं इधर रखता हूँ, ठीक है। आपने सबसे पहले यहाँ पर 5 वोल्ट चेक करने हैं, 5.5 वोल्ट माइनस के इधर वाली पिनों पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लगाता हूँ। ये देखें जी, 5.1 वोल्ट जो है माइनस का इधर हमें मिल रहा है, यानी कि ये वाला जो है IGBT ठीक भी था, इसकी रेजिस्टेंस भी ठीक लगी है और ये वाला हमारा कपलर भी ठीक है। तो अब हम दूसरे पे लगाते हैं। ये देखें जी, 5.4 वोल्ट यहाँ पर भी तकरीबन 5.5 वोल्ट हमें मिल रहे हैं देखने को, ठीक है। अगले पे लगाते हैं तो यहाँ पर देखें दोस्तों 0 वोल्टेज हमारे आ रहे हैं, यानी कि इसका जो है कपलर वो ख़राब है या इसकी जो पीछे से ये सप्लाई है वो नहीं ठीक। तो अब चौथे IGBT पे हम लगाते हैं तो यहाँ पर भी सप्लाई हमें नहीं मिल रही दोस्तों। ये देखें, यहाँ पर भी हमें 0 नज़र आ रहा है। तो पहले तो हम दोस्तों इसको चेक करेंगे कि कोई जो है हमारा कपलर गर्म तो नहीं हो रहा कोई चीज़। तो मुझे दोस्तों ये वाला कपलर जो है वो गर्म होता नज़र आ रहा है, ठीक है। ये कपलर हमारा हीट हो रहा है बहुत ज़्यादा, इतना नहीं हो रहा वैसे, बाकी सारे नॉर्मल है, ये कपलर हमारा हीट हो रहा है। ये वाला दोस्तों पहला कपलर है जो पहले IGBT का होता है, दूसरा कपलर है वो तीसरे IGBT का होता है और तीसरा दूसरे का और चौथा चौथे का, और ये पांचवा ऑप्टो कपलर जो है वे 10 वोल्ट को जो है गुजारने के लिए इस्तेमाल होता है। और ये वाला कपलर गर्म हो रहा है तो इसको जो है तीसरे की ड्राइव जो है ये देखें, इस यहाँ पर रेजिस्टेंस आके और नीचे से ये इधर आ रही है, और ये तीसरा कपलर तीसरे IGBT की ड्राइव नहीं आ रही और कपलर ये वाला गर्म हो रहा है हमारा। तो इस कपलर को दोस्तों हम बाहर निकालेंगे, बाहर निकाल के तो फिर चेक करते हैं कि आया कि हमारी जो है सप्लाई का भी पीछे से लोड कम होता है, 0.07 0.06 होता है या नहीं होता। अच्छा, तो ये मैंने जो कपलर ख़राब था हमारा, ये मैंने बाहर निकाल के यहाँ पर इसको रख दिया है, ठीक है। तो अब हम चेक करेंगे कि यहाँ पर जो है वोल्टेज हमारे आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो सप्लाई को मैं पीछे से ऑन करूँगा, ठीक है दोस्तों। ऑन करने के बाद इसको जो है हम यहाँ से
इसका स्विच ऑन करेंगे, ठीक है। तो पीछे सप्लाई पे अब जो लोड है ना वो चेक कराता हूँ मैं आपको, ये चेक करें 0.09। अब इसका दोस्तों लोड कम हो चुका है, तो उम्मीद है कि यही कपलर ख़राब होगा सिर्फ। अब दोस्तों हम इसको जो है वोल्टेज चेक करते हैं तमाम पिनों पे। 5.4 वोल्ट इसमें पूरे हैं, 5.4 वोल्ट माइनस के इसमें भी पूरे आ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये आगे तीसरा, इसमें दोस्तों वोल्टेज अभी भी नहीं आ रही है, तो इधर भी नहीं आ रहे दोस्तों, इधर भी नहीं आ रहे। अब दोस्तों इधर वोल्टेज जो है तो नहीं आने, क्योंकि हमने यहाँ पर कपलर जो इसका उतारा हुआ है। इस IGBT के वोल्टेज हमें मिलने चाहिए, इसका कपलर है ये वाला, ठीक है। तो अब मैं इसको चेक करता हूँ, ये कपलर भी दोस्तों हमारा जो है हीट हो रहा है, तो इसका मतलब हमारा ये वाला कपलर भी ख़राब है। इसको भी मैं बाहर निकाल के फिर आपको चेक करवाता हूँ आया कि हमारी सप्लाई का जो है वो लोड कम होता है या नहीं कम होता। ये देखें जी 0.09 0.08 0.09 अभी आ रहा है, ठीक है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, दो कपलर हमने इसमें से जो है आउट कर दिए हैं। पहला ये हमारा ख़राब था, तो 0.12 जो है हमारी ले रही थी एम्पेयर सप्लाई, ठीक है। तो ये मैंने चेक किया, ये हीट हो रहा था। अभी 0.09 पे हमारी सप्लाई एम्पेयर जो लोड ले रही थी, तो ये वाला कपलर भी इसका जो है शॉर्ट था। और यहाँ पर हमें 18 वोल्ट मिल रहे थे, यहाँ पर हमें 11 वोल्ट मिले थे, यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। हमारे ये तीनों कपलर ठीक हैं, ये दो कपलर हमारे ख़राब थे, जिसकी वजह से ये सप्लाई हमारी है जो डाउन हो रही थी पीछे से, और यहाँ पर वोल्टेज हमें नहीं मिल रहे थे। तो अब मैं पीछे से आपको जो है वो अपनी पावर सप्लाई भी चेक करवाता हूँ, वेरिएबल पावर सप्लाई, उस पर लोड कितना अभी आ चुका है। ये देखें दोस्तों 0.06 और 0.05, ये देखें इतना ही लोड इसका होता है हमेशा, ठीक है। जब भी आप इसको पावर कार्ड कंट्रोल कार्ड के बगैर चलाते हैं तो इतना ही लोड होता है 0.06। अब ये बिल्कुल ठीक है, अब इसमें कोई भी शॉर्टेज और नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों दो कपलर मैं इसमें जो है नए लगाऊंगा, नए लगा के दो कपलर, उसके बाद हम इसकी जो है ड्राइव चेक करेंगे। ड्राइव सिस्टम कार्ड के बगैर जो है वो ड्राइव कैसे चेक करते हैं यहाँ से मैं आपको बताता हूँ सभी तरीका, ठीक है। तो आपने वीडियो को फुल वॉच करना है, लास्ट तक देखना है, वो वीडियो को लाइक। अच्छा दोस्तों, ये कपलर जो है मैंने सारे इसमें इंस्टॉल कर दिए हैं, ठीक है। ये कपलर इसका एक ख़राब था और एक इसका ये वाला कपलर ख़राब था। तो दोस्तों मज़ा ही काम का तब आता है जब आपको जो है फॉल्ट का एग्जैक्ट पता हो। ये नहीं कि पता नहीं इसमें क्या ख़राब है क्या नहीं ख़राब, एक तरफ से जो है उतारो और सारे कपलर उतार के फेंक दो और नए लगा दो। ऐसे दोस्तों फॉल्ट नहीं निकलते, ठीक है। ये देखें इसके जेन्युइन टांके लगे हुए हैं। ये कपलर एक चेंज किया है, ये भी देखें जेन्युइन लगा हुआ है। एक ये कपलर चेंज किया है और ये भी यहाँ पर जेन्युइन ही लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो एक ये और एक ये दो कपलर मेरे ख़राब थे, ठीक है। तो दूसरे बोर्ड के जो हैं सारे ख़राब थे, उनमें से जो हैं दो कपलर जो बचे थे वो मैंने इसमें लगा दिए हैं, ये वाले दो कपलर। अब इसमें दोस्तों सारा कुछ ठीक है। तो मैं आपको जो है इसकी सप्लाई ऑन करके सप्लाई का इसका लोड भी है वो भी चेक करवाता चलूँ कि इसकी सप्लाई के ऊपर लोड कितना है। ये देखें जी 0.06 इस पे ऊपर लोड है, ठीक है दोस्तों। तो अब मैं आपको इसकी ड्राइव चेक करने का जो तरीका है, सबसे अहम पहलू वो आपको मैं बताने लगा हूँ। सिस्टम कार्ड दोस्तों आपने इसका नहीं लगाना, सिस्टम कार्ड लगाने के बगैर दोस्तों ये ड्राइव आपको दिखाएगा 5.4 वोल्ट यहाँ पर जो है माइनस के बन रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब दोस्तों हमने जब भी ड्राइव चेक करनी है ना इसकी, तो ये जो पीछे दोस्तों एक तो तरीका है, ये वाला हमारे पास जो है ट्रांजिस्टर पीछे लगा हुआ, इसकी जो ये दो पीछे वाली लेगे हैं इनको चिमटी के साथ ट्वीज़र के साथ आप शार्ट करेंगे तो इस IGBT की ड्राइव जो है आने लग जाएगी, ये कपलर हमारा जो है वर्क करने लग जाएगा। दूसरा तरीका दोस्तों ये है कि ये ट्रांजिस्टर बाज़ इधर से इधर जो है ट्वीज़र लग जाता है, इधर से इधर लग जाता है, तो इनमें से जो है शॉर्टेज का मसला ज़्यादातर रहता है। तो आपने दोस्तों यहाँ से शार्ट इसको नहीं करना, आपने ये जो डायोड है ना दोस्तों लगा हुआ, ये अकेला डायोड होता है, यहाँ पर ट्वीज़र जो है आसानी से लग जाता है। इसको ट्वीज़र के साथ आप शार्ट करेंगे ना तो ये कपलर एक्टिव हो जाएंगे, ठीक है, और आपकी जो है ड्राइव बनने लग जाएगी दोस्तों। तो मैं आपको चेक करवाता चलूँ। अच्छा दोस्तों ये देखें जी, मैंने अब ये प्राप जो है
पहले IGBT पे रखे हुए हैं, ठीक है। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी ड्राइव चेक कराने लगा हूँ इस कपलर की। ये पहला कपलर हम कैसे एक्टिव करेंगे और IGBT की ड्राइव कैसे आएगी। यहाँ पर माइनस हमें 5.4 वोल्ट हमें मिल रहे हैं, ठीक है। तो एक तो तरीका दोस्तों ये है, जैसे सारे कारीगर चेक करते हैं, ये देखें जी, इस ट्रांजिस्टर को मैंने एहतियात के साथ शॉर्ट किया, 14.7 वोल्ट यहाँ पर हमें मिल चुके हैं, ठीक है। तो अब ये बाज़ औक़ात क्या होता है कि इधर से इधर लग जाती है, इधर से इधर लग जाती है चिमटी, तो इधर ये हमारे शॉर्टेज का ख़तरा यहाँ पर रहता है। तो आपने दोस्तों सिंपली इस डायोड को यहाँ से शॉर्ट करना है। ये देखें जी, इस डायोड को मैंने शॉर्ट किया तो 14.7 ये देखें 14.5 वोल्ट हमारे यहाँ पर मिल रहे हैं। ये देखें, इसके भी आ गए। ये देखें जी, दोबारा से शॉर्ट करूँगा, ये देखिए जी वोल्टेज हमें मिल रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों अगले IGBT की जो ड्राइव है वो आपको मैं चेक करवाता चलूँ। तो ये देखें जी, ये IGBT दोस्तों 2 नंबर है। तो 2 नंबर IGBT का जो कपलर होता है वो तीसरा कपलर होता है। तो इस तीसरे कपलर को मैं इधर से ही ट्रांजिस्टर को जो है शॉर्ट नहीं करूँगा, ये डायोड को ही शॉर्ट करूँगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी, 14.2 वोल्ट हमारे पास ड्राइव आ चुकी है। ये देखें, इसको छोड़ने पे माइनस हो जाती है, फिर इसको लगाने से ये प्लस वोल्टेज हमारे जो है 14.2 वोल्ट हमें मिल रहे हैं। इसके बाद दोस्तों ऐसे ही हम अगले की ड्राइव चेक करेंगे, तो इसको शॉर्ट करेंगे। ये दूसरा कपलर तीसरे IGBT की ड्राइव देता है, और ये चौथा चौथे की, और पाँचवा इधर 5वें IGBT की ड्राइव। ऐसे ही दोस्तों आपने एज इट इज़ सारी ड्राइवें चेक कर लेनी है, इसको ओके कर लेना है। तो अभी मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है क्योंकि मैं एक हाथ से ही सारा काम कर रहा हूँ चेकिंग का, और एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो की समझ आई होगी, ठीक है। अगर नहीं समझ आई दोस्तों, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। नीचे अपना व्हाट्सएप का नंबर जो लिंक कर दूंगा, उससे आप रब्ता करके कोई भी फॉल्ट है आप पूछ सकते हैं। तो अब मैं इसमें IGBT डालूंगा, IGBT डाल के फिर आपको दिखाऊंगा कि ये बोर्ड हमारा कैसा चल रहा है। अच्छा, तो दोस्तों वो बोर्ड जो था मैंने बिल्कुल ओके कर लिया था, ठीक है। उसमें IGBT जो हमने सारे न्यू लगा के इस बोर्ड को हमने जो है मुकम्मल तौर पर कंट्रोलर लगा कर, ये देखें जी, अच्छे तरीके से इसको फिट कर दिया है, ठीक है। तो इसमें अब लगाने के बाद दोस्तों ये एक बोर्ड अभी हमने इसमें लगाया है। ये टेस्ला कंपनी का सोलर इन्वर्टर है 15 किलोवाट का, ठीक है दोस्तों। इसमें ये देखें पैरेलल किटें भी लगी होती हैं यहाँ पर, ठीक है। ये सेट पैरेलल भी हो जाता है और उसके बाद ये 3 फेज़ भी हो जाते हैं। इधर ये देखें इसका छोटा सा माइक्रो प्रोसेसर लगा हुआ है। ये जो माइक्रो प्रोसेसर है ये तीनों बोर्डों का जो है डाटा लेकर वो इसकी जो टच स्क्रीन है डिस्प्ले उस पर शो करवाता है। तो मैं आपको दिखाता चलूँ कि ये हमारे पास एक बोर्ड जो हमने फाइनल करके इसमें लगा दिया है, ठीक है दोस्तों। और जो बाकी के 2 बोर्ड हैं वो अभी इधर ही पड़े हैं, ये चेक करें। अब ये मैं दूसरे 2 बोर्ड ये भी हमने ओके कर दिए हैं। तो ये दूसरे 2 बोर्ड हमें इसमें जो है इंस्टॉल करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो पहले ये देखें, ये चल रहा है अभी। इसको मैंने जो पीछे पावर सप्लाई दी हुई है, ये देखें जी, इसकी लाइट बंद कर लूँ। ये इसका दोस्तों डिस्प्ले है। ये टेस्ला कंपनी का 15 किलोवाट का सोलर इन्वर्टर है। तो यहाँ पर कहीं भी हम टच करेंगे तो फ़िलहाल हमने जो है बोर्ड नंबर 3 इसको एक्टिव किया हुआ है और 230 वोल्ट ये आउटपुट कर रहा है। 50 हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी आ रही है दोस्तों। अभी ये सोलर से वाट वगैरह ये नहीं बना रहा ना, ये वाट दोस्तों जो घर में जाते हैं आगे वो वाले वाट यहाँ पर इसने शो करवाने हैं। तो अभी जो है इस पे लोड नहीं डाला हुआ और ये लोड के परसेंटेज भी साथ साथ हमें बताता है। देखें इधर जो है वोल्टेज आ रहे हैं वापटा के सेम ही वोल्टेज होंगे। तीनों बोर्डों में एक जैसे ही वोल्टेज वापटा के जाने हैं, तो इसीलिए वापटा के इन्होंने फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज, ये पहला बोर्ड है और ये दूसरा और ये तीसरा बोर्ड है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये पीवी है। पीवी दोस्तों जो सोलर पैनल है वो यहाँ पर वोल्टेज और यहाँ पर वाटेज आएंगे। जो PV1 है इसमें जो पहला बोर्ड लगा होगा पहले नंबर पे, वो जो भी PV यहाँ पर आएंगे वोल्टेज और यहाँ पे वाट आएंगे दोस्तों, ये दूसरे के आएंगे और यहाँ पर ये तीसरे बोर्ड के यहाँ पर हमें वोल्टेज और वाटेज शो होंगे। और ये दोस्तों तीनों बोर्डों की जो है हमें आउटपुट शो करवाएगा। एक बोर्ड की दोस्तों यहाँ पर आउटपुट आ रही है और ये तीसरे नंबर वाला बोर्ड है हमारा।
यहाँ पर दोस्तों दूसरे की आएगी और यहाँ पर पहले की जो है बोर्ड की आउटपुट और फ्रीक्वेंसी वाट और इसमें का लोड की परसेंटेज हमें बताएगा। ये चौथा गाना दोस्तों बैटरी का है, तो बैटरी के वोल्ट हमें 47.2 वोल्ट शो करवा रहा है और लेवल बैटरी का जो है वो 62 शो करा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अभी ये देखिए 47.2 वोल्ट मैंने इसको दिए हुए हैं और देखिए जी यहाँ पर 47.3 वोल्ट जो है दोस्तों। आ जाते हैं इसकी सेटिंग की तरफ। ठीक है, तो थोड़ी सी मैं आपको बताता चलूँ कि ये देखें इसका एनर्जी का बटन बना हुआ है नीचे। ये तीसरे बोर्ड का जो EEPROM से डेटा है इसने लेकर डिस्प्ले पे हमें जो शो करवा दिया है, ये 19,512 किलोवाट आवर 3 फेज जो है तीसरे वाला फेज है इसने जो बनाए हैं। ठीक है दोस्तों, और इस साल जो है 7,000 जो वाट आवर इसने बना दिए हैं। ठीक है, तो यानी कि ये डाटा जो है वो शो करवा रहा है पहले का जो जिसने जो है सेट के EEPROM से उठाया है। दूसरा बोर्ड नहीं है, तीसरा बोर्ड नहीं है। तो हम यहाँ से बैक आएंगे और ये सेटिंग जो है इसको जो है खोलेंगे और ये डिस्प्ले की सेटिंग में सिर्फ दोस्तों यहाँ पर हमें ब्राइटनेस है ये कम ज़्यादा हम इसको पकड़ के जो कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पे ये क्लॉक की सेटिंग है, यहाँ पर दोस्तों टाइम आएगा, यहाँ पर हम अपना टाइम सेट कर सकते हैं और डेट सेट कर सकते हैं। ये इन्वर्टर की सेटिंग में पहले नंबर पे सेटिंग दोस्तों सोलर की होती है। दोस्तों इस वक्त अजानें हो रही थी तो सेटिंग की मुकम्मल वीडियो मैं नहीं बना सका। तो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह सेटिंग की मुकम्मल वीडियो दोस्तों बना के मैं अपलोड कर दूंगा। तो ये बोर्ड देखें हमारे पास मुकम्मल जो है फिट हो चुके हैं, तीनों के तीनों बोर्ड सेट हमारा है दोस्तों जो बिल्कुल रेडी है। तो अब दोस्तों मैं इसके जो है बाहर वाले टापे लगाऊंगा, लगा के इसको मुकम्मल फिट करके तो कस्टमर के हवाले कर देंगे जी। दोस्तों मुकम्मल वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।